हेलो गाइस, एक और नई वीडियो में स्वागत है आपका। जैसे कि आपने वीडियो के थंबनेल में देखा है, हम मेडिसिन को क्लियर करने वाले हैं। इसके लिए आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इससे होगा ये कि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाएगी। मैं यहाँ अपनी लूट कंप्लीट कर ही रहा था कि मुझे लेफ्ट और राइट दोनों कंपाउंड से फुटस्टेप आने लगे। और पीछे वाले साचा के फुटस्टेप आना बंद हो गए। जैसे ही मैं ऊपर गया छत पर, सामने वाला चाचा पर घात लगाए बैठा था। चलो, इस चाचा को स्वर्गलोक पहुंचा दिया। इतने में पीछे से तो हमारे भाई आपस में झगड़ा कर रहे थे, तो इनको भी लपेटे में लिया और स्वर्गवास कर दिया। हमारे इस वाले स्प्रे के लिए एक लाइक और नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबा देना। हमारे स्प्रे से आज तक बचा नहीं है कोई, पर ये ससुरा बच गया। आगे जाके ये ससुरा अगले वाले कंपाउंड में रुक जाता है और हमारे बीच बमबारी होती है। तो देखो और मजे लो। इतने में प्यारे चाहिए पोर्ट भाई आए और इनको मारने के चक्कर में वो बंदा फॉल बैक कर जाता है। और वो बंदा फॉल बैक करके हमारे साइड वाली बिल्डिंग में आकर अब जितने टाइम में उसके मुझे फुट स्टेप आते वीडियो बनाकर चमका दी। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो जल्द आएगा। इसके लिए आपको नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबा के रखना है, जिससे आपको जल्दी से नोटिफिकेशन मिल जाए। बाय बाय।